हे गाइस, गुड इवनिंग। ये बड़ादोरा स्टेशन है गाइस। हम लोग अभी बड़ादोरा से विजयवाड़ा जाने वाला है, इसलिए हम लोग यहाँ में ट्रेन रुक रहा है। अभी ये ट्रेन है, उसके बाद नेक्स्ट हमारा रोका ट्रेन आएगा। थोड़ा विजयवाड़ा बड़ादोरा का स्टेशन है गाइस, गुजरात का। देखो मोटा अच्छा लेके जा रहा है। ये देखो गाइस, सुपर फास्ट एक्सप्रेस, शताब्दी एक्सप्रेस 150 से 160 स्पीड से भागने वाला ट्रेन है ये गाइस। बहुत स्पीड में भागता है, देख सकते हैं आप लोग।